जन सुनवाई के दौरान डीएम के बगल खर्राटे लेती नजर आई सीएमओ तरन्नुम जहां। सीएमओ साहिबा को नींद आ गई और वो भूल गई कि वे कहां बैठी हैं। नींद का आनंद लेते हुए तस्वीरें वायरल हो गई। संभल नींद भी अजीब चीज होती है, जब आती है तो अपने आगोश में इस कदर भर लेती है कि कुछ याद ही नहीं रहता। ऐसा ही नींद का एक नजारा उत्तर प्रदेश के संभल में देखने को मिला है। संभल में एक जन सुनवाई के दौरान सीएमओ साहिबा को नींद आ गई और वे भूल गई कि वे कहां बैठी। वे डीएम के बगल में बैठे हुए कब खर्राटे लेने लगी उन्हें पता भी नहीं चला, लेकिन वे कैमरे में कैद हो गई और वीडियो भी बन गया। अब उनकी सोते हुए फोटोज और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। पूरा मामला संभल सदर स्थित संपूर्ण समाधान दिवस का है, जहां डीएम की मौजूदगी में संपूर्ण समाधान दिवस जारी था। इस दौरान सीएमओ तरन्नुम जहां को नींद आई और कुछ ही देर में वे खर्राटे लेने लगी। वे इतनी गहरी नींद में थी कि उन्हें कुछ पता ही नहीं चला कि आसपास क्या हो रहा है। संपूर्ण समाधान दिवस में डीएम के बराबर बैठकर सीएमओ की नींद का आनंद लेते हुए तस्वीरें वायरल हो गईं। शिवपाल यादव के जन्माष्टमी संदेश में आखिर कौन है कंस, जानिए चिट्ठी के मायने। व्यस्त दिनचर्या के कारण नींद आना स्वाभाविक है, लेकिन नींद जन सुनवाई के दौरान खर्राटे लेने से तरन्नुम जहां चर्चा का केंद्र बन गई हैं। जब लोगों की समस्या सुनने का समय था तब वे नींद ले रही थी। ऐसे में हर कोई उनकी काम के प्रति गंभीरता को लेकर सवाल उठा रहा। प्रशासनिक अधिकारियों की अपने काम के दौरान इस तरीके की लापरवाही कई तरीके की चर्चाओं को गर्म कर रही है। फिलहाल इस मामले में सीएमओ साहिबा और डीएम की ओर से कोई बयान नहीं आया।